तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको एकदम से क्लियर अभी नहीं दिख रहा है, क्योंकि अभी इसकी लाइट्स मैंने जो है ऑन नहीं किए। पहले आपको लाइट वाला जो है मोड आपको दिखा देता हूँ, कितना ज़बरदस्त इसका रिफ्लेक्शन आता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना मस्त रिफ्लेक्शन आ रहा है। तो ये खाली लाइट मोड के अंदर हमने किया है इसको। और अब जो है इसके अंदर हम जो है मतलब बस का जो है गियर वाला मोड उसको भी ऑन कर देते हैं।